شده هدول بصرف سوق جفرستي بقيت كل شيء من اللي يصير هذا هي شده هدول بصرف على كلها كل पैसे जाने ही पड़ेगा लेकिन अभी बच प्लान वो नहीं होता जो सिर्फ प्लान है मैं उसे जितना पैसे पड़ेगा ये अभी अभी का पैसे जमा किया ये शदा हमारा हर पकड़ है तो मामा का